गंदा ऑयल रखा है ना, इसको इधर रखना, इसको उधर मत रखो। ये उनका कौन है, हमारा पता नहीं है। बस आगे फेंक दो खलास। गंदा ऑयल रखा है ना, इसको इधर रखना, इसको उधर मत रखो। ये उनका कौन है, हमारा पता नहीं है। बस आगे फेंक दो खलास। उधर रखने की वो जगह नहीं।